हेलो दोस्तों, तो आज मैं ट्राई कर रहा हूँ डोमिनोज का वेज पैराडाइज पिज़्ज़ा। तो देख सकते हैं इसकी कॉस्ट की बात करूँ तो 169 रुपीज़ इसका बेसिक कॉस्ट है दोस्तों। इसकी टॉपिंग्स भी आता है ब्लैक ओलिव, कॉर्न, कैप्सिकम, रेड पेपरिका आता है और बाकी कुछ नहीं आता है टॉपिंग्स में दोस्तों। टेस्ट की बात करूँ तो टेस्ट में मुझे अच्छा लगा दोस्तों, तो मैं इसे रेट करूँगा 9 आउट ऑफ 10। आपको बिल्कुल ही रिकमेंडेड है दोस्तों, बहुत बढ़िया पिज़्ज़ा है। टॉपिंग्स में मतलब अच्छी टॉपिंग्स आती है, हेल्दी टॉपिंग्स आती है, तो थोड़ा रिग्रेट कम हो जाती है कि आप कुछ अनहेल्दी खा रहे हो दोस्तों। तो ज़रूर जाके ट्राई कीजिए। मेरा फेवरेट डोमिनोज के पिज़्ज़ा में से एक पिज़्ज़ा वेज पैराडाइज पिज़्ज़ा। और चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी नई वीडियो